हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे। दोस्तों, अगर आपके पास किया सेल्टोस है और आप इस प्रॉब्लम से परेशान है कि वाइब्रेशन जो फील होती है बैक सीट से, अगर आप उससे परेशान हैं तो उसका सोल्यूशन मेरे पास है। दोस्तों, मेरे कार में भी वाइब्रेशन फील होते थे और ख़ास तौर पे जब गड्ढे वड्ढे आते थे, पॉट होल्स आते थे, बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन फील होता है और नॉर्मल ड्राइव में भी वाइब्रेशन फील होते थे। तो ये जो सोल्यूशन मेरे को पता चला है, ये सर्विस सेंटर से ही मुझे पता चला है। मैं जब गया था, मैंने अपनी प्रॉब्लम बताई थी सेकंड सर्विसिंग में, तब उन्होंने ये वाला सोल्यूशन बताया था दोस्तों। ठीक है, अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको या तो इस पर्टिकुलर टेप की या तो इस टेप की, अब ये दोनों अलग अलग टेप है। एक ये नॉर्मल इंसुलेशन टेप है और एक ये 3M का इंसुलेशन टेप ही है, लेकिन रबराइज्ड फॉर्म में है। ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, ये होता है रबराइज्ड फॉर्म वाला। ये थोड़ा सा इसका स्ट्रेंथ अच्छी होती है और कम टेप होने के बावजूद भी आप ज़्यादा एरिया कवर कर पाते हैं। तो चलिए, आपका टाइम बर्बाद नहीं करूंगा, मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप इन दोनों की मदद से, कोई एक हो, इन दोनों की मदद से आप कैसे अपनी बैक सीट की जो वाइब्रेशंस है, जो गाड़ी में आवाज़ आती है चलते टाइम, उसको न्यूट्रलाइज कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए, बिना किसी समय को बर्बाद करते वीडियो शुरू करते हैं गाइस। तो दोस्तों, जो बैक सीट की वाइब्रेशंस है, आपको उसके लिए सबसे पहले क्या करना है कि जब आप सीट को यहाँ से नीचे गिरा लेंगे, ठीक है, तो आपको ये जॉइंट मिलेगा। ठीक है, अब उन्होंने क्या किया था, यहाँ पे इंसुलेशन टेप लगा दी थी, लेकिन इंसुलेशन टेप की प्रॉब्लम क्या है, ये लगते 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 कट जाता है। तो उसकी जगह मैं ये 3M का इलेक्ट्रिकल टेप ही लाया हूँ, जो रबराइज्ड फॉर्म में रहता है। ये जल्दी कटता नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये रबड़ है, ये जल्दी कटेगा नहीं, ज़्यादा लॉन्ग लास्ट करेगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, ये जो टेप है, ठीक है, इस टेप को यहाँ पे लगा देना है। बहुत ज़्यादा भी नहीं लगाना है कि ये उसमें सेट ना बैठे, और बहुत कम भी नहीं लगाना है कि टाइटनेस ही फील ना हो आपको। ठीक है, तो मैं इसको लगा लेता हूँ और फिर बताता हूँ आपको। और मेन स्पॉट जो दिखा रहा हूँ ना, मेन स्पॉट ये कॉर्नर वाला है। देखो, इधर वाला कुछ भी नहीं कटा है, मेन स्पॉट ये कॉर्नर वाला है। तो इस कॉर्नर पे ज़्यादा कंसंट्रेट करें, क्योंकि ये जो चीज़ है ना, ये जो चीज़ है, दिखाओ, ये जो चीज़ है ये यहीं आके एंगेज होगी, ये साइड में एंगेज नहीं होगी। तो इस एरिया पे ज़्यादा कंसंट्रेट करें। ठीक है, लगा लेते हैं, चलो। तो दोस्तों, ऐसे ही आप दोनों साइड में कर सकते हैं। दोनों साइड के सीट्स के हुक पे आप ये टेप लगा सकते हैं। एक बार टेप दिखाइए। ये 3M की इलेक्ट्रिकल टेप है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहो तो खरीद सकते हो। बढ़िया टेप है, चलती भी लंबा है और कम यूज होती है। इसको दोनों तरफ लगा दीजिए, वाइब्रेशंस आपके एकदम से चलेंगे जाएंगे दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। और ये नुस्खा बता दूं, मैं पहले से यूज कर रहा हूँ। पहले मैं नॉर्मल टेप लगा देता था, लेकिन इसको लगाने के बाद ना, ये दूसरी साइड मैंने यही लगाया हुआ है और बहुत बढ़िया चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। इसलिए मैं इस तरफ लगाने से पहले मैंने सोचा आपके लिए वीडियो बना दूं। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बहुत करीब हम 1000 सब्सक्राइबर के। तो चलिए, आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में तो फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।